नमस्कार दोस्तों, अभी मैं गले के लिए कुछ विशेष आसन और प्राणायाम बताऊंगा जो कि काफ़ी यूजफुल है। जिन लोगों को थायराइड, टॉन्सिल वगैरह, खर्राटे आना या किसी प्रकार की गले से संबंधित बीमारी हो तो इसमें लाभ करता है। उज्जयी प्राणायाम कुछ आसन हैं। तो उज्जयी प्राणायाम में क्या करना है, हमें इनहेल करते हुए और गले से बात करनी है। श्वास को भरकर गले से बात करेंगे। ये अभी टुकड़ा में हो रहा है तो इसको लंबा खींचेंगे। पूरा खींच के फिर आपको चिन को चेस्ट से लगाना। देन होल्ड करना आपको यहाँ पे लगभग 20 सेकेंड टू 30 सेकेंड 1 मिनट कर सकते हैं। फिर चिन को हटाएंगे, राइट हैंड को प्रेस करेंगे, लेफ्ट से छोड़ देंगे। जो अपनी श्वास को रोक के रखा होता है वो राइट हैंड को प्रेस करके लेफ्ट से छोड़ देते हैं। और होता है रिपीटेड। Then hold it here and now release। ये हमें लगभग 11 टाइम से लेकर 21 टाइम करना है। यदि हम ज़्यादा बेनिफिट फास्ट देना चाहते हैं और धीरे धीरे आप 5 बार भी करेंगे तो भी आपको बेनिफिट होगा। तो उज्जयी प्राणायाम को कीजिए और उसके बाद फिर नेक के कुछ स्टेप्स होते हैं जो कि गले के लिए और जो हमारा एक्स्ट्रा फैट होता है पीछे या फिर चिन के पीछे डबल चिन के लिए लाभ करता है। क्या करना है, इनहेल आप एक्सेल बेंड फॉरवर्ड, इनहेल एक्सेल बेंड फॉरवर्ड। ये आपको 5 to 10 टाइम्स करना अप एंड डाउन। देन टर्न neck like inhale back exhale come back, inhale twist करना धीरे धीरे back exhale come back। ये लेफ्ट राइट आपको लगभग 5 बार और 10 बार करना है। देन बेंड करना है आपको इसका, इनहेल करके बेंड एक्सहेल come back। ये करना फिर देन रोटेट करना है आपको स्लोली 5 to 10 times clockwise and 5 to 10 times anti-clockwise। ये करना है। फिर इसके बाद आपको सेंट्रल आसन करना है। बिल्कुल अपने कान को पकड़ के श्वास को रखते ऊपर। इसमें क्या करना है, आपकी चिन को चेस्ट से लगाना। तो आपका जो ग्लैंड है थायराइड गले के अंदर, उसमें आपको लाभ होगा। हार्मोन से बैलेंस होगा। थायराइड से जो पहला हार्मोन होते हैं तो हमारे गले के बैलेंस हो जाते हैं इन प्राणायाम और आसन के द्वारा। फिर इसके बाद एक शमनासन होता है इसका, ये भी गले के लिए लाभ करता है। फिर इसमें हलासन होता है, पैरों को पीछे लगाना। ये स्टेप गले के लिए यूजफुल है। ब्रीदिंग नॉर्मल है इसमें? हाँ, ब्रीदिंग नॉर्मल है और आप गले के लिए कपालभाति भी कर सकते हैं और अगले भी कर सकते हैं। तो ये कुछ आसन और प्राणायाम है, यदि आप उनको डेली करते हैं तो आपको लाभ होगा। और गले के लिए जो यूजफुल जो मेडिसिन है आयुर्वेदिक, एक फंटामृत वो आती है, मेडिसिन आती है पतंजलि की, बहुत अच्छी है। उसको एक टैबलेट हम सुबह दे सकते हैं और दोनों को आप दे सकते हैं लगभग 10 to 20 मिनट सुबह अर्ली मॉर्निंग खाने पे। और आप धनिया का पाउडर 1 चम्मच आप 1 गिलास पानी में बॉयल कर लीजिए। फिर आप जब गिलास बचेगा आधा पानी तो छान के पी लेगा, वो भी अच्छा है। तो ये कुछ आयुर्वेदिक उपयोग आप कर सकते हैं और योगा कर सकते हैं तो आप